मैं मुनीश अग्रवाल जलंधर से हूँ। मेरे घुटनों में हड्डियों की आवाज़ आने लग गई थी, कड़कड़ की। जब मैं नंगे पैर थोड़ा पैर में फ्लोर पे चलता था, मार्बल के फर्श पे, तो आती थी, वैसे नहीं आती थी। तो ये मेरी 5-6 साल से प्रॉब्लम थी। और मैंने एक वैसे बोन एंड जॉइंट एक्सपर्ट को दिखाया, तो उसने थोड़ा मतलब मेरे को एक्सरसाइज कराई और लेग मसल्स मेरे थोड़े पुल करे उससे। मतलब उसका कहना था कि भी इससे मतलब ठीक हो जाएगा। लेकिन उसके बाद में अभी 2 महीने पहले की ये बात है, तो मतलब उसके बाद में क्या हुआ कि जो मेरी को कड़कड़ की आवाज़ जो नंगे पैर चलने से आती थी, वो मतलब मेरी रूटीन में ही आने लग गई। और मैं 2 महीना बड़ा मतलब परेशान रहा कि भी मतलब ये मतलब 45 ईयर की एज में मतलब मेरे साथ ये प्रॉब्लम हो गई, तो मैं आगे अपना कैसे गुजारा करूँगा। तो लेकिन उसके बाद में डॉक्टर विक्रमजीत ने मेरे को ग्लूकोजामिन रिकमेंड करी, तो मैंने देखिए ग्लूकोजामिन अभी स्टार्ट करी जस्ट 5 डेज़ बैक। तो बट आई एम सरप्राइज, मतलब आफ्टर सेकेंड डे और थर्ड डे आई ऑब्जर्व कि वो मेरे घुटनों की आवाज़ आनी बंद हो गई, नियरली बंद हो गई। तो आई एम वेरी सरप्राइज कि 2 दिन में ही मेरे को ऐसा रिज़ल्ट मतलब मिल गया। मैं अब मेरे जो घुटनों की पोजीशन है वो मतलब पहले से बहुत बेटर है। जैसे मतलब अभी रूटीन में मैं चलता हूँ तो आवाज़ नहीं आती, नंगे पैर भी चलता हूँ फ्लोर पे तो आवाज़ नहीं आती, टक मतलब घुटने आपस में हड्डियाँ नहीं टकराती। तो आई होप ये काफ़ी बेटर रहेगा आगे भी, और मैं मतलब कोर्स कंप्लीट करूँगा एटलीस्ट 1 मंथ। दर्द तो नहीं होंगी हुण? दर्द थोड़ी है अभी, हले है? हाँ जी हाँ जी, हले लेकिन 5 दिन होए हले खांदे हैं। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। महीना खाओगे फिर दर्द भी हट जाएगी। ठीक है जी। ठीक है जी, थैंक यू।